करो जी कुछ। अस्सलाम वालेकुम जी फ्रेंड्स, ये जी दान गंगूची माशाल्लाह जी दोंदा इस साल के लिए 2024 के लिए, और बहुत हैवी दांत है जी, पलाई में भी, और पांडा प्रिंट है। देखें एक आँख के ऊपर काले डब हैं, फुल पिंक नोज़ है। ये देखें माशाल्लाह, काली आँख, काले कान, पिंक नोज़। बाकी आप ओवरऑल देख सकते हैं इसका वज़न। अभी तो फ्रेंड्स सर्दियाँ नहीं आई हैं, ये आज हम कवरिंग कर रहे हैं पूरे डेरे की, और इसके बाद आपको बिफ़ोर और आफ्टर दिखाएंगे रमज़ान में जाके। ऐसे ही है जी, बिल्कुल ऐसे ही करो जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दान गंगूची क्रश का बराल है।